फिर से वो अजीब आवाज आने लगी तो ईना की बेचैनी बढ़ गई। पहले हुई सारी अजीब घटनाओं को याद करके उसे पूरा शक हो गया कि इस जगह पर भूत है। उसने तुरंत अपने साथ हुई डरावनी घटना के बारे में डेविड को बताया और डेविड ने उसकी बात को हल्के में ले लिया। उसने इसके पीछे एक वैज्ञानिक वजह बताई और प्यार से उसे समझाया, जिसके बाद डेविड को थोड़ी तसल्ली हुई। बेडरूम में वापस आने पर उसे एक चाबी को देखकर सारा बहुत एक्साइटेड हो गया। उसे लगा जल्द ही बच जाएगी। आरोप ईना ने ऐसा बिल्कुल नहीं सोचा था। उसे तो बस चाबी पुराने स्टाइल की और बहुत सुंदर लगी, नेकलेस बनाने के लिए एकदम परफेक्ट थी। अगले दिन जब 2 पुलिस वाले आए तब एना को पता चला कि उसके बॉयफ्रेंड की एक्स गर्लफ्रेंड गायब है।